नंबर 1, हमिंग बर्ड दुनिया का सबसे छोटा पक्षी है। ये ज़्यादातर दुनिया के पश्चिमी गोलार्ध में पाया जाता है और ये दुनिया का एकलौता ऐसा पक्षी है जो उल्टा उड़ सकता है। नंबर 2, कॉमन स्विफ्ट। यह एक ऐसा पक्षी है जो एक बार उड़ता है तो 9 से 10 महीनों तक लगातार उड़ता ही रहता है। इस दौरान ये खाना पीना सोना सब उड़ते हुए ही करता है। नंबर 3, पेरेग्रीन फैल्कन दुनिया का सबसे तेज़ उड़ने वाला पक्षी है जो कि 390 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से उड़ता है। इसके आगे आपकी बुलेट ही नहीं बल्कि बुलेट ट्रेन भी फीकी है।